जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग जानने वाले हैं सुमो कॉल्ड सिरप के बारे में। यदि आपके घर में बच्चा है, उसको सर्दी खांसी जुकाम रह रहा है तो ये बहुत ही बेहतरीन सिरप है। ये 1 साल से 3 साल के बच्चे के लिए बहुत अच्छा काम करता है। इसमें पैरासीटामोल में 125 mg मिल जाता है जो बुखार में बहुत अच्छा काम करता है। इसमें क्लोराफेनामिन 1 mg मिल जाता है जिसमें सर्दी है तो उसमें बहुत अच्छा ही काम करता है। और इसमें फेनाइफेरिन 2.5 mg मिलता है जो खांसी के लिए अच्छा माना जाता है। इसके प्राइस की बात करें तो ये 99 रुपये में मिल जाता है और ये आसानी से हर मेडिकल स्टोर में मिल जाता है और ये एल्केम लेबोरेटरी द्वारा बनाया जाता है। आशा करता हूँ मेरी जानकारी आपको अच्छा लगा। यूं ही हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पेज को फॉलो करें। जय हिंद।